वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को दबा लें मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ जॉन डियर 5045। इसका आपको रिव्यू भी बताऊँगा और स्टार्ट करके भी बताऊँगा। ये जॉन डियर का 45 HP का ट्रैक्टर है और ये 3 सिलेंडर में आता है। पावर स्टीयरिंग है, बहुत अच्छी सीरीज आई थी और ये बहुत ही शानदार ट्रैक्टर है। ये पावर स्टीयरिंग है, ये आपको दिखा रहा हूँ मैं। हाइड्रोलिक सिस्टम में ये पीछे पाइप जा रही है और इसके साइड गेयर हैं, बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म मिलता है आपको। इसके 4 फॉरवर्ड गियर हैं और जो रिवर्स गियर है वो साइड में हाइलो में मिलता है। सिंगल क्लच है दोस्तों। जो ऑयल टैंकी है ये पीछे मिलती है आपको। ये वैल्यू प्लस प्लस लिखा है, ये 3 सिलेंडर का साइन है। आपको स्टार्ट करके बताऊंगा। बहुत ही शानदार ट्रैक्टर है दोस्तों। ये आपको इंटीरियर बहुत अच्छा लग रहा है। इसमें जो एयर सिलेंडर है वो आगे दिखाया गया है। इसमें 45 HP की सुविधा इसलिए दी है क्योंकि जो ट्रॉली है हैवी लोड वगैरह खींचने में बहुत शानदार है। और ये इसका वाटर फिल्टर, ये बंद करने का लीवर, ये इसका मीटर सिस्टम, 30 की स्पीड दी गई है। ये ऑयल का साइन दिया गया है। डियर बहुत अच्छा है। ये बहुत ही शानदार ट्रैक्टर है।